नमस्कार दोस्तों, आई एम डॉक्टर देवेंद्र मित्तल और आज का टॉपिक है कॉफ इन कोविड-19। खांसी बहुत कॉमन सिम्टम है कोविड-19 के अंदर। परसिस्टेंटली ड्राई कफ पेशेंट्स को रहती है। किसी भी कॉफ को परसिस्टेंट कब कहेंगे कि वो ज़्यादा कब हो रही है? अगर वो आपको दिन में 3 बार हो रही है और 1 घंटे से ज़्यादा आपको कॉफ कॉन्टीन्यूसली हो रही है, यानी 3 या 3 से ज़्यादा बाउट्स आ रहे हैं कॉफ़ के और 1 घंटे से ज़्यादा अगर आपको परसिस्ट कर रही है, तो इसका मतलब आपको परसिस्टेंट कफ़ है, कोविड की कफ़ है, जो कि यूजुअली स्पूटम के बगैर होती है, जिसे हम ड्राई कॉफ़ कहते हैं। इसके अलावा और भी बहुत टाइप्स की कफ़ होती हैं, जैसे आपकी नॉक्टर्नल कफ़ है जो कि रात के टाइम होती है। एक आपकी साइनस कफ होती है, जैसे जैसे आपको ये प्रॉब्लम रहती है, इसे साइनस कफ कहते हैं। और आपकी एक्सर्शनल कफ होती है। एक्सर्शनल कफ में जब आप चलते हैं 5 या 6 मिनट चलते हैं तो उसके बाद आपको खांसी शुरू हो जाती है। अगर एक्सर्शनल कफ है तो ये एक साइन है निमोनिया का कि आपको अंडरलाइंग निमोनिया हो सकता है। कोविड-19 की कफ के अंदर यूजुअली या तो बलगम नहीं आता तो कुछ पेशेंट्स में ब्लीडिंग हो सकती है, मतलब खांसी करते हुए थोड़ा सा खून निकल सकता है, विच इज़ वेरी कॉमन इन कोविड-19 कफ। कई पेशेंट्स के अंदर हाइपर एसिडिटी की वजह से, मतलब गैस्ट्रिक रिफ्लक्स की वजह से, जब वो रात में सोते हैं, खा पी के सोए हैं, पानी पी लिया बहुत सारा खाना खाने के बाद, फिर वो सो रहे हैं तो खट्टी डकार उनको आती है और वो खट्टापन गले में जाता है, उसकी वजह से कफ होती है, तो वो गैस्ट्रिक रिफ्लक्स वाली कफ होती है। तो इस टाइप से हमें अपनी जो डिफरेंट टाइप ऑफ कफ्स हैं उनको डिफ्रेंशिएट करना है। खासकर कोविड-19 की कफ को हमें मैनेज करना है। गर्म पानी पीना है या शहद लेना है, या फिर आपको कोडीन का फॉर्मुलेशन लेना है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन या क्लोरफेनेरामीन का कॉम्बिनेशन का एक दवाई आती है, वो आप सिरप ले सकते हैं। 1 चम्मच दिन में 3 बार, या अपने फिजिशियन के परामर्श के हिसाब से लीजिए। मोस्टली मैं अपने पेशेंट्स को टर्बिटुलिन, जो कि एक ब्रोंकोडायलेटर होती है, वो कॉफ सिरप में यूज़ होती है, वो देने से मना करता हूँ, क्योंकि टर्बिटुलिन कई बार आपकी दिल की धड़कन बढ़ा देती है। सिंपैथेटिक एक्टिविटी जिसे हम कहते हैं, उसको इंक्रीज़ कर देती है, जिससे हार्ट रेट आपका बढ़ जाता है। तो ब्रोंकोडायलेटर्स, खासकर टर्बिटुलिन आपको अवॉइड करना है। कोडीन, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन या क्लोरफेनेरामीन का कॉम्बिनेशन देना है। और जो घरेलू नुस्खे हैं, गर्म पानी, शहद या गार्गल, उससे भी आप कफ को मैनेज कर सकते हैं। अगर इस वीडियो से किसी की जान बच सकती है या ये बीमारी दूर हो सकती है तो कृपया इसको शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।